बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज जो रेमेडी मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ ये बहुत ही हेल्थफुल है। अगर आप भी आजकल के मौसमियाती प्रॉब्लम, स्मोक, डस्ट एलर्जी, नज़ला ज़ुकाम, खांसी या गले में दर्द की वजह से परेशान हैं तो ये रेमेडी ख़ास आपके लिए है। तो आज हम बनाएंगे इन तमाम बीमारियों के अफाका के लिए रोज़मेरी टी। ये मौसमी बीमारियों और स्मोक जैसे धुएं से बचाव के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसे हम इंतहाई आसान तरीके से बनाएंगे और इसके साथ साथ प्याज का इस्तेमाल भी आपको ज़रूर करना चाहिए। प्याज भी इन बीमारियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नहायत अक्सीर दर्जा रखता है, तो उसके लिए हम बनाएंगे प्याज के पकौड़े, यानी रोज़मेरी टी और उसके साथ साथ प्याज के पकौड़े। इनको कॉम्बिनेशन तिब्बी तौर पर किस तरह फ़ायदेमंद है ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। ये रोज़मेरी के फूल हैं और ये उसका पौधा है और रोज़मेरी के नाम से बहुत ही मशहूर खुशबू और इत्र होता है और उसी रोज़मेरी को खुश्क करके उनकी ये चाय बनाई जाती है। ये इस तरह की होती है। इसको हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। एक सास पैन लेंगे और इसमें ये 2 कप पानी डाल लेंगे। अब इसमें 1 चम्मच चाय वाला रोज़मेरी टी डाल लेंगे और ये 2 अदद लौंग शामिल कर लेंगे। ये भी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा मददगार है। 2 अदद इलायची भी डाल दीजिए खुशबू के लिए। और चीनी की जगह आपने देसी गुड़ का इस्तेमाल करना है। स्मोक में सबसे पहले गला ख़राब होता है, देसी गुड़ गले को साफ़ करता है। अब इसे कवर करके आपने पकाना है जब तक ये पानी 1 कप न रह जाए। अब मैं आपको रोज़मेरी के फ़वाइद बताता हूँ जो इससे पहले शायद आपको मालूम ना हो। वैसे तो इसमें विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी, विटामिन B6 और B9 होता है, लेकिन इसके अलावा भी ये क़ुव्वत मुदाफ़अत को बहुत ज़्यादा मजबूत करती है। जैसे ही खुदा न खास्ता हम पर बीमारियां हमला आवर होती हैं तो सबसे पहले हमारा मुदाफ़अती निज़ाम जो है वो डिस्टर्ब होता है, तो उसके लिए विटामिन सी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके अलावा ये एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी की खसूसियात भी हैं। इसमें शुगर लेवल को मुस्तहकम रखने में मददगार है और रोज़मेरी ऑयल भी होता है जो बालों की अफजाइश के लिए लाजवाब है। थोड़ा महंगा होता है इसलिए हर किसी के पहुंच में नहीं होता। अच्छा, इसकी अवेलेबिलिटी मैं भूल गया। यह आपको किसी भी पंसार स्टोर या किसी भी बड़े स्टोर से आसानी मिल जाएगी। अच्छा, दूसरा हल इसका ये है कि हमारे यहाँ स्मोक 2 से 3 महीने रहती है, तो उसके लिए आप ये एक पौधा ले लें। ये नर्सरी से आपको आम मिल जाएगा। इसके ताज़ा पत्ते बहुत ज़्यादा मुफीद हैं। अच्छा, प्याज के भी तकरीबन सिमिलर यही फ़वाइद हैं। एंटीऑक्सीडेंट है, क़ुव्वत मुदाफ़अत को मजबूत करता है। इसमें भी विटामिन सी, विटामिन बी होता है और ये मुख्तलिफ़ बीमारियों से बचाता है। ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, हाजमा बेहतर करता है। चाय के साथ पकौड़े बतौर स्नैक खाए जाते हैं, तो उसके लिए आप ये प्याज के पकौड़े बनाकर खाइए। प्याज के पकौड़े बनाना भी बहुत आसान है। ये 1 या 2 आप प्याज लेकर उनको इस तरह कट कर लीजिए, जिस तरह हम आम नॉर्मल रूटीन में कट करते हैं। कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। अब एक बाउल लीजिए और उसमें ये 2 चम्मच बड़े बेसन डाल लीजिए। कोई आपने ज़्यादा मसाले शामिल नहीं करने हैं। 1 टीस्पून सुरख मिर्च पाउडर ले लीजिए और 1 टीस्पून ही इसमें आप नमक शामिल कर लीजिए। इसके बाद 1/4 टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड कीजिए और 1 टीस्पून आप सूखा धनिया पाउडर ले लीजिए। ठीक है जी। हस्बे ज़रूरत पानी शामिल कीजिए और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। अब ये गाढ़ा बैटर तैयार हो गया है आपका। अब ये तमाम कट के हुए प्याज इसमें शिफ्ट कर देंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं।
ठीक है जी। अब इसे थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। अब हम लेंगे एक पैन और पैन में फ्राई के लिए ऑयल डाल लेंगे। ऑयल गर्म होने पर ये पकोड़े बनाना शुरू करते हैं। पकोड़ों की कोई ख़ास शेप नहीं होती है, बस जिस तरह मर्ज़ी डालते जाइए। अब इनकी साइड पलट देते हैं। बस इस तरीके से आप प्याज के पकोड़े बना लीजिए। और अब ये रोज़मेरी टी भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। इसे भी हम प्याली में ट्रांसफ़र कर देते हैं, ये इस तरह। तो लीजिए जनाब, ये ट्विन रेसिपीज़ हमारी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। इन्हें आप अपने इस्तेमाल में लाइए, चाहे स्मोक हो या दीगर मौसमी बीमारियां, ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हैं। नज़ला, ज़ुकाम, गले में दर्द, खांसी, सीने की जकड़न या बंद नाक वगैरह हो तो ये चाय और प्याज को रोज़ाना की बुनियाद पर आप इस्तेमाल में रखिए। एहतियात इलाज से बेहतर है। अपना रखिए बहुत सारा ख्याल और हमें रखिए दुआओं में याद। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नई आने वाली वीडियोज़ में। अल्लाह हाफिज़।